top 10 private bee schools in India. Our focus is on cutting edge domain knowledge and benchmarking with world-class businesses. Big Tech, excellence with values. Our prosperity, our well-being in more than one ways. Just see, I'll just draw your attention before I jump into the topic before us today, NCR. What is the position with regard to environment? We are not doing even lip service to the cause. Al Gore, the outgoing Vice President of America, said, "This planet Earth is only our home. If it is destroyed, where shall we go?" That is the situation. And if we fail to wake up in time, things are going to overtake us. What will happen? We will die premature deaths. We have often talked about sustainability. What is sustainability? Everything has got a capacity. The earth has got the capacity to sustain only 8 billion people. By 2030, we will be 8.1 billion. And by the close of this century, we will be 9.1 billion. What will happen if we fail to arrest the rising level of temperatures? Diseases, vector-borne diseases, will break out. Malaria, cholera, hepatitis, they will take heavy toll on human life. All diseases that are likely to be confronted by mankind. कार्यक्रम का चौथा चरण हम पूरे कार्यक्रम की समीक्षा करेंगे जिसमें हमारे अतिथिगण कई आएंगे और बीटी श्रीनिवासन जी हैदराबाद से सिर्फ इसी कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आए हैं हम उनका आभार व्यक्त करते हैं आज के इस कार्यक्रम को आयोजन में मेरे सभी सहयोगी जितने भी एग्जीक्यूटिव के लोग हैं सबका विशेष योगदान है लेकिन फिर भी कुछ लोग ज्यादा एक्टिव होते हैं वे विशेष रूप से श्री पंकज अग्रवाल श्री चेतन शर्मा श्री विजय भाटी एम एस शर्मा अनिल शर्मा मुकुल वाजपेयी आदि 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 बहुत नाम है अगर लूंगा तो बहुत समय लगेगा ये पूरे कंट्री में लागू हो जाएगा इम्पोर्ट हो जाएगा जब जीएसटी लागू हुई तो उन्होंने कहा पहली जुलाई से हम लागू कर देंगे जितनी खामियां हैं समस्याएं हैं वो आएंगी वो हम सामने देखेंगे उसको इसी तरह रेरा में आपको एक बाइंडिंग कर देनी चाहिए कि चार महीने के अंदर तीन महीने के अंदर रेगुलेटर हर स्टेट में अपॉइंट हो जाए यहां जितनी बिल्डिंग एक्टिविटी एनसीआर में हो रही है और जितनी प्रॉब्लम उससे आ रही है वो कहीं और किसी एरिया में हो नहीं रही इसलिए वी हैव टू मूव वेरी फास्ट तो ये दोनों बड़े जेन्युइन प्रॉब्लम्स हैं जो एनसीआर से रिलेटेड हैं रेरा और पॉल्यूशन एनवायरमेंट और मैं जैन साहब को शर्मा जी को और आपके कॉन्फेडरेशन को बधाई दूंगा कि आपने ये दो इश्यूज ऐसे निकाले हैं जो एफेक्ट कर रहे हैं लाइफ ऑफ सिटीजन्स को एनवायरमेंट से तो हमारे हेल्थ प्रॉब्लम्स कितने बढ़ रहे हैं बीच में जब आपका एयर इतना खराब हो जाता है कि आप ब्रीदिंग भी नहीं कर पाते उसको सांस भी नहीं ले सकते तो वो कैसे उसको रोका जाए देखिए ऐसा तो है कि जब जब विकास होगा और जैसे जैसे आर्थिक गति बढ़ेगी आर्थिक विकास होगा देश का तो ये सब मांगे आएंगी जो कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन की होती है एसी होती है पेशा एसी है आपके जो रेफ्रिजरेटर्स हैं कारें हैं की मांग आएगी आप ये देखिए कि अगर ये मांग पूरी होती भी है तो क्या सोल्यूशन है साइंटिफिक सोल्यूशन क्या हैं उसको सॉल्व करने के लिए कॉन्स्टेंट यू कैनॉट सिंपली कम अप विद एन एक्ट एंड इंप्लीमेंट फ्रॉम द नेक्स्ट डे बिकॉज देयर हैज टू बी सम मैकेनिज्म
there is no opportunity. Suppose you notify all the sections, then what happens from next day? That means 2nd May 2016, there is no authority, there is no registration, there is no administrative mechanism. So what will happen? All the sales will become unauthorized. So you cannot simply do that. So we notified certain sections. This will help you in creating a mechanism in the meantime. As the Act says, I think they have been referred to a particular section, section 84. Very clearly in that section we talk about what are the items on which rules will be made by the states. Made a committee, legal committee, and then we started drafting our rules. And we completed the rule making, got it vetted by the law ministry, got the whole administrative process, and we well within time, Government of India notified its rule on 31st October. This is very important because suppose our rule is not notified, it will lead to more delay at every state level because see, once we notify the rule, though it is for the Union Territory, but it's also a model rule for any state to adopt. Of course, states have their own right to change because see, certain states have some different nomenclature. यहीं पे कोई particular certificate का नाम कुछ और होता है. यहाँ पे मैं एक चीज और बताना चाहूँगा. काफी लोगों ने town and country planning जो उनके building bylaws के act हैं उसके चर्चा हुई. देखिए इस चीज को हमें बिल्कुल समझना चाहिए और इसको मैं विस्तार से इसलिए बता रहा हूँ कि being resident welfare association आपका इसमें काफी role होगा. So, क्या चीज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर सकती है और क्या स्टेट को ही करना है हमें इसके बारे में बड़ी मतलब क्लियरिटी होनी चाहिए. म्युनिसिपल लॉ लैंड ये सारे स्टेट सब्जेक्ट है. सो जो किसी का बिल्डिंग बायलॉ है उसको चेंज करना है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कैन ओनली गिव सजेशन. स्टेट का बिल्डिंग बायलॉ हम चेंज नहीं कर सकते हैं वो कंस्टिट्यूशन नहीं है हमारे पास. और सो देयर आर सर्टेन थिंग्स विच स्टेट्स विल हैव टू टेक कॉल. उसमें थोड़ा डिले होता है जो भी होता है और अगर हम उसको इसमें करने लगते हैं ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग चर्चा है. जब हम एक्ट बना रहे थे तो बड़े सारे डेवलपर्स की ओर से सजेशन आए कि आप तो हमारे ऊपर टाइमलाइन लगा रहे हो इतने दिन में आपको देना है डिक्लेयर करना है सारी चीज करनी है तो हमें इनका आप लिखते हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में बिकॉज आप ये भी कह रहे हैं कि आरडब्ल्यूएच आर नॉट एबल टू डू इट टू वेल. आरडब्ल्यूएच की बहुत बड़ी भूमिका है. हर आदमी अपने कर्तव्य को समझे. अगर घर में ही हमने कूड़े को अलग अलग सीग्रीगेट कर लिया तो हमारी समस्या का निराकरण हो गया. जो बायोडिग्रेडेबल आइटम्स हैं वो सीधे चले जाएंगे आपका बायो फर्टिलाइजर बन जाएगा और इसके लिए मशीनें भी उपलब्ध हैं. और जो नॉन डिग्रेडेबल आइटम्स हैं उनको भी अगर आपने छांट लिया है शीशा अलग कर दिया लोहा अलग कर दिया लकड़ी अलग कर दी तो आपकी समस्या हल हो जाती है. एवरीथिंग इज रिसाइकलेबल साइकिलेबल तो वो रिसाइकिल हो जाएंगे. अभी जो आपके कूड़े के अंबार लगे हुए हैं ढेर लगे हुए हैं 8,000 टन के करीब कूड़ा दिल्ली में ही पैदा होता है वो मुश्किल से 50 टन 100 टन रह जाएगा. सर बट इसमें कोई प्यूनिटिव मेजर नहीं है दिल्ली हाईकोर्ट ने भी कहा है कि देखिए हर चीज अगर हंटर लेकर हर कोई आदमी खड़ा रहे तो काम करें हम ये तो बात अच्छी नहीं है. हमारी भलाई इसमें है कि हम उसको समझें और अपने आप पहले उसके ऊपर क्रियान्वित करें उसे इंप्लीमेंट करें. ये नहीं कि कोई आकर के हमारे को कहेगा डंडा मारूंगा तभी काम करूंगा. नहीं हमारा और हमारे बच्चों का हमारी पोस्टेरिटी का हित इसी में इन्वॉल्व है कि हम वो काम करना चालू कर दें अभी से. प्यूनिटिव सिस्टम में है प्यूनिटिव सिस्टम कभी लगाया. देखिए आप पनिशमेंट पे क्यों जा रही हैं. मैं कहता हूं आप अपने अंदर वो अर्ज पैदा कीजिए जिससे कि आपका आपके परिवार का आपके बच्चों का भविष्य अच्छा हो. दिल्ली गवर्नमेंट या यूनियन गवर्नमेंट भी जैसे सिंगापुर में रूल्स हैं अगर गाड़ियां बहुत ज्यादा पोल्यूशन फैला रही हैं तो इस पे कोई रोकथाम क्यों नहीं. देखिए ऐसा है हमारे यहाँ फंडामेंटल राइट्स को बहुत ज्यादा दूर तक ले गए हैं. मैंने पैसा कमाया मैं अपना फंडामेंटल राइट समझता हूं कि मैं गाड़ी खरीदूंगा. एशिया गाड़ी मैन्युफैक्चरिंग का हब होने जा रहा है क्योंकि कंडीशंस बदल रही हैं इकोनॉमिक कंडीशंस बदल रही हैं लोग बाग पैसा कमा रहे हैं वो अपना अच्छा जीवन बिताना चाहते हैं और पोजेशन ऑफ कार को एक स्टेटस सिंबल समझा जाता है. जैसे मैंने अपने लेक्चर के दौरान भी कहा कि काश्तकार लोगों ने भी जमीन बेच करके बड़ी बड़ी गाड़ियां बीएमडब्ल्यू वगैरह ली हैं तो ये एक दिखावा है कॉन्स्पिक्यूअस कंजम्पशन है इसको रोकना है. अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम अच्छा है हमारा तो ये हम अच्छी तरह कर सकते हैं. हमको अपना लाइफस्टाइल बदलना होगा. लाइफस्टाइल से मतलब यह है कि जरा सी इनकन्वीनियंस हुई और हम भागे आराम की तरफ वो आराम अल्टीमेटली हमको दुखदायी देगा. अगर आप 24 घंटे एसी में रहेंगे तो उसी एसी से आपको बीमारियां होंगी उसी एसी से आपका शरीर में दर्द हो जाएगा. सर
आज गोष्ठी का आयोजन किया गया जिसमें जो है रियल एस्टेट पॉल्यूशन एनवायरमेंट को लेकर जिसमें तमाम आरडब्ल्यू तमाम बायस देश के सामने किस तरह की गोष्ठी का आयोजन किया गया क्या है इसमें हमारे आज के कन्वेंशन में दो विषय विशेष रूप से लिए गए हैं। एक रियल इस्टेट रेगुलेटरी एक्ट के संबंध में है। जैसा सभी को जानकारी है कि बिल्डर द्वारा जो आज की तारीख में रियल इस्टेट रेगुलेटरी बिल लागू होने के बाद भी अपनी मनमानी की जा रही है और जो अलॉटीज है उनको अलग अलग तरीके से उनका शोषण हो रहा है। हमारा कहना है कि जब ये एक्ट बना था तो 4 महीने के अंदर इसके सभी स्टेटों में अथॉरिटी बननी चाहिए थी जिसकी कट ऑफ डेट 30 जून थी। 30 जून निकल गई, अभी भी नहीं बनी है। बहुत से राज्य द्वारा बिल्डरों को फायदा पहुंचाने के लिए या तो डिले किया जा रहा है या जो कानून है उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया जा रहा है कि जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है उन पर लागू ना हो और जो आने वाले प्रोजेक्ट है उन पर लागू हो, उस गलत है। जो प्रोजेक्ट अभी भी इनकम्प्लीट है, जो रेरा की सेंट्रल एक्ट की भावना है उसके अनुरूप काम होना चाहिए और सबको रेरा के अंदर रजिस्टर कराना चाहिए। रेरा के नियमों के अनुसार FIR का डिसीजन होना चाहिए। रेरा के नियमों के अनुसार वैल्यूएशन जो है उसके अंदर सब चीज़ शामिल होनी चाहिए। पार्किंग या अन्य चीज़ों के नाम से जो अलग अलग पैसे वसूले जा रहे हैं वो गलत है। इस पर तो सुप्रीम कोर्ट का भी ऑर्डर है कि पार्किंग इज मैंडेटरी विद द हाउस, तो पार्किंग का तो एक्स्ट्रा चार्ज लेने का कोई उद्देश्य नहीं है। दूसरा विषय हमारा एनवायरमेंट एंड पॉल्यूशन है। आज की तारीख में जैसा हम सभी जानते हैं कि हमारे पूरे हिंदुस्तान में विशेषकर NCR के क्षेत्रों में पॉल्यूशन बहुत बढ़ गया है। इस पॉल्यूशन को बढ़ाने के कुछ हद तक हम सब लोग जिम्मेदार हैं, तो एक जागरूकता लाई जाए इस कन्वेंशन के माध्यम से कि हमें पेड़ ज़्यादा बढ़ाने हैं, पॉल्यूशन कम करना है, एनवायरमेंट को सुधारना है, तो ही कुछ आगे आने वाली जनरेशन को इसका लाभ होगा। वरना वो समय आने में देखने लगेगी कि हम सांस नहीं ले पाएंगे और हमें दिन भी मास्क लगाने पड़ जाएंगे। तो अगर हम आज से इसको जगाना चालू करेंगे तो मैं समझता हूँ कि कम से कम कई साल लगेंगे कि लोग अवेयर हों और एनवायरमेंट को सुधार करने के लिए पेड़ों को लगाएं, शुद्धता रखें, गंदगी ना हो, सॉलिड वेस्ट को सेग्रीगेट करें और सरकार भी इस सॉलिड वेस्ट का जो जगह जगह डंप हो रहे हैं उनको रोकने के लिए उनका एक अल्टरनेट यूज करें, जैसा कि इससे बिजली बनाए या इससे खाद बनाए या इससे और कोई काम करके, अन्यथा ये कूड़े के ढेर इतने अधिक हो जाएंगे पूरे हिंदुस्तान में और खासतौर से NCR के अंदर कि जगह जगह कूड़े के ढेर ही दिखाई देंगे। ये गलत है। सर, बात जहाँ तक रेरा की है तो जैसे आज गोष्ठी हुई है, अभी आपने खुद कहा कई स्टेट उसको लागू नहीं कर रहे, उनको फायदा पहुंचाने के लिए क्या रिजल्ट होते थे, तो उसको वो लागू हो इसके लिए दबाव कैसे बनाया जाएगा? जो यूडी मिनिस्ट्री के रेरा को देख रहे हैं उसके ज्वाइंट सेक्रेटरी राजीव रंजन मिश्रा जी गोष्ठी में आए हुए हैं, आपने देखा है। मैंने उनसे मंच से भी अनुरोध किया है कि जो 4 महीने के अंदर ये लागू होना चाहिए और जो ये अनावश्यक रूप से बिल्डर्स को फायदा उठाने के लिए डिले कर रहे हैं या एक्ट को मॉडिफाई कर रहे हैं उस पर नियंत्रण करें। अब ये सरकार का ही काम है कि वो नियंत्रण करे। हम पब्लिक है, सरकार को जगा सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं, उनसे अनुरोध कर सकते हैं, नहीं मानेंगे तो एजिटेशन कर सकते हैं। निर्णय लेना और दबाव बनाने का काम सरकारों के ऊपर वो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही है और हमने अनुरोध किया है। राजीव रंजन मिश्रा जी ही उत्तर प्रदेश यूडी मिनिस्ट्री के अंदर इस काम को देख रहे हैं, इसलिए हमने उनको आज आमंत्रित किया। मेरा नाम PSN, मैं कन्फेडरेशन ऑफ NCR RWA का प्रेसिडेंट हूँ।